क्या अभी भी गोभी की वही बोरिंग सब्जी खाते हैं लेकिन पसंद नहीं आती? तो एक बार गोभी का कीमा ट्राई करिए, एकदम नेक्स्ट लेवल रेसिपी है ये। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए फूल गोभी को सबसे पहले ग्रेट कर लेंगे, फिर 2 कप मटर और 2.5 कप ग्रेटेड फूल गोभी को एक बार बॉईल कर लेंगे और फिर इसे स्ट्रेनर से स्ट्रेन करके साइड में रख देंगे। अब लेंगे कढ़ाई, इसमें ऐड करेंगे सरसों का तेल, ½ टीस्पून जीरा, खड़े मसाले में 1 छोटी इलायची, 1 बड़ी इलायची, दालचीनी, काले मिर्च और 1 सूखी मिर्च ली है। इसके बाद 2 चॉप्ड ऑनियन, अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच हल्दी मिर्च और 1 चम्मच भर के गरम मसाला। फिर ऐड करेंगे बॉइल्ड गोभी एंड मटर और 2 टीस्पून सॉल्ट। अब इसे बिना ढके धीमी आंच में पकाएंगे। बेसिकली इसे भून लेंगे लगभग 10 मिनट तक, जब तक कि हमारी सब्जी अच्छे से पक नहीं जाती। लास्टली ऐड कर देंगे धनिया और फिर इसे पूरियों के साथ एंजॉय करिए, मजा आ जाएगा खाने में। सो जय श्री राम।